अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर अली और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल हाउस कंस्ट्रक्शन। आज उसी साइज़ का रूम है, 20 बाई 20 का रूम है और मार्बल भी वही है, फुट बाय 2 फुट का मार्बल है, 12-24 का भी इसे कहते हैं। पीछे मसाला बन रहा है, हमारे साथ हमारे मिस्त्री आदर्श साहब मौजूद हैं। आज हम मिल के कोशिश करेंगे कि 2 कमरे लगा दें। एक मिस्त्री हमारे साथ हो रहा है, 3 मिस्त्री हैं और 20 बाई 20 के 2 रूम हैं। सबसे पहले तो अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। फॉर सपोर्ट हमारा चैनल सब्सक्राइब करें यार प्लीज़, तमाम पाकिस्तानियों से गुजारिश है। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। मसाला डाल कर इसका भुना करेंगे। इसे हम पंजाबी में बढ़िया डालन कहते हैं। इसे मसाले का स्पेस नहीं डालेंगे, हम लोग कहते हैं कि मसाले के ऊपर जल्दी नहीं होती। बाकी दाम भी एकदम इस तरह एक कमरे का हमने माल डाल दिया और इसका मार्बल शुरू करने लगे हैं। दूसरे कमरे का जो है मसाला डाल रहे हैं। ये देखें, उस दिन 2 मिस्त्री थे और 1 कमरा था, आज 3 मिस्त्री हैं और 2 कमरे हैं, इसलिए हम रात आज यहीं हैं। ये हमारा मजदूर है, 4 मजदूरों के बराबर अकेला है। अपने आप पे बहुत मान है, कहता मैं राइन पुत्र हूँ, मैं बहुत तगड़ा हूँ, मैं सिर्फ गंडे खा के भी शाम तक काम कर सकता हूँ।
तो देखें जनाब, हमारा कमरा फाइनल हो चुका है। अभी 4 समथिंग मिनट हुए हैं और हमारा कमरा बिल्कुल फाइनल है। ये 1-2 पीस रहते हैं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। 20 बाई 20 का रूम है और हमने तो फाइनल कर दिया, मगर ये साथ वाला रूम देखें। अभी हम आपको दिखाते हैं साथ वाला। सुनाओ।